टाइपिंग टेस्ट जारी है। अभी जो है वो इस बैच के बच्चे को जो है वो हम बुला रहे हैं। नाम मैं अनाउंस कर देता हूँ, हुसैन जवेद वल्द अरशद जवेद। हुसैन जवेद बेटा अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं। हुसैन जवेद आ जाएं बेटा, शाबाश। अच्छा रेडी हैं आप? अच्छा बच्चे मुझे ये बताएं कि फंक्शन कीज़ क्या होती हैं? फंक्शन कीज़ F1 से लेकर F12 तक के बटन फंक्शन कीज़ कहलाती हैं। फंक्शन कीज़ जी सर। ठीक है। पंक्चुएशन कीज़ क्या होती हैं? पंक्चुएशन ग्रामर में इस्तेमाल होने वाले पंक्चुएशन कीज़ कहलाती हैं। शाबाश, इसका मतलब है आपकी तैयारी है। ठीक है बेटा, अगर आप रेडी हैं तो फिर आप अपने कंप्यूटर पे चले जाएं और वहाँ पे जाके आप हमें। मेरा कंप्यूटर बाहर है। नहीं बेटा, यहाँ पे टेस्ट दे रहे हैं आप टेस्ट में कंप्यूटर का सिस्टम हो रहा है, मेरा कीबोर्ड हो रहा है। ये भाई अपना कीबोर्ड लेके आया, इसलिए मैं अपना कीबोर्ड लेके आया था। सिस्टम का सिस्टम है, इसलिए इस पर नहीं लगेगा मेरा कीबोर्ड, वरना मैं यहाँ पे बैठ के टेस्ट दे देता। भाई मेरा सिस्टम पर है, उस पर कीबोर्ड अच्छा है, मैं इस पर टाइप करके अपनी प्रैक्टिस करता हूँ और उस पर मेरा टेस्ट ले लो प्लीज़। लेकिन बाकी बच्चों के तो हमने सारे टेस्ट इधर ही लिए हैं बेटा, आपका कैसे हम टेस्ट बाहर लेंगे? मगर मैं उस पर प्रैक्टिस करता हूँ, उस पर मेरी स्पीड ठीक आती है। अगर मेरी इससे कम होगी तो फिर मसला बनेगा। अच्छा नहीं, आप किसी और कंप्यूटर पे बैठ जाइए यहाँ पर मौजूद। सर जी उसको कीबोर्ड ये नहीं ना लगते सिस्टम को कीबोर्ड। बेटा जब कभी आप जॉब के लिए जाएंगे तो वहाँ पर याद रहे कि आप अपना कीबोर्ड तो नहीं लेके जाएंगे। वहाँ पर तो जो चीज़ आपको वो देंगे आपको उसी पर टाइपिंग करना होगी। मगर मैंने प्रैक्टिस उस पे की है इसलिए। ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन हमें लगता है कि अगर आपको हाथ रखने आते हैं तो कीबोर्ड तकरीबन मेरे ख्याल में तमाम सेम ही होते हैं। हमें 19-20 का फ़र्क तो मिल सकता है, 19-120 का फ़र्क नहीं मिल सकता। मगर सब कीबोर्ड में बहुत ज़्यादा फ़र्क। अगर आप इसी पर टाइपिंग करते हैं तो जो भी आपकी स्पीड आती है वो बड़ी जो है वो रीज़नेबल और काबिल कबूल होगी। जी सर, ये सख्त बहुत है ना कीबोर्ड, वो नॉर्मल कीबोर्ड। अच्छा, आपको लगता है कि इससे कुछ फ़र्क पड़ेगा? बेटा सिर्फ आपके लिए हम फिर रूल चेंज करेंगे। जो कीबोर्ड आपको अच्छा लगता है, जो कंप्यूटर आपको अच्छा लगता है, आप वहाँ पे जाके अपना टेस्ट दे सकते हैं। हम आपको फॉलो करेंगे, जिस कंप्यूटर पर आपने बैठना है आप वहाँ पर चले जाएं, हम आपके पीछे हैं। ठीक है बेटा, आप जाएं इनके पीछे। और जो है यस ऑन किया हुआ है, यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा। जी सर। ठीक है जी, ले जी हम बैठ गए हैं अब जो है वो हुसैन के करीब ही आके। अब ठीक है बेटा, शुरू करें। बिल्कुल गुड, शाबाश। टेस्ट आपके पिछले भी जो है वो देख लेते हैं, आपकी परफॉर्मेंस थी इसके अंदर क्या। नसीर इसके बाद आप आएंगे? कौन, सुहेल आएगा? ठीक है सुहेल। नसीर आप फिर आप सुहेल के बाद। लॉन्ग, शाबाश। चलें जी, यहाँ पर ये हमारा जो है वो स्टूडेंट बग़ैर किसी जो है वो मसले के, बग़ैर किसी हेसिटेशन के यहाँ पे लिख रहा है, बड़ा जो है वो फेयर होके और फास्ट लिख रहा है। तो देखते हैं कि अब जो है वो चाहिए तो ये कि इसकी स्पीड बाकी सारे बच्चों से ज़्यादा हो, लेकिन अगर नहीं होती तो ये अफसोस की बात है, लेकिन उम्मीद है कि होगी। आई होप। शाबाश, आप शार्प बच्चे हैं और आपको साबित भी करना चाहिए आज। गुड, वेरी गुड। क्या है जी? 45। चले 45 रीज़नेबल है। 45 मिस्टेक्स कितनी हुई हैं? कोई मिस्टेक गई है साथ खाली? 44। चले 45 नोट कर लें जी, यहीं पर बैठ के हम लिख लेते हैं। आपके 45 वर्ड पर मिनट जो है वो हैं आज की तारीख के अंदर। कोई डाउट, कोई और बात? ठीक है, ओके है। यही लॉक जो है वो सही की है ना लॉक? ठीक है जी, ओके है।